हेलो, मैं उन कुमार फाइनली बॉट माई कार फ्रॉम बैंकर्स। ये मतलब है, आप सभी को पता होगा 90% जो अपने इंडिया में कार बिकती हैं वो ज़्यादातर भाई फाइनेंस ही होती हैं। तो फाइनेंस मुक्त आज अपनी कार हो चुकी है। कहने का मतलब ये है, आपको डिटेल में समझाता हूँ कि मैंने इसकी जो अपना किस तरीके से इसकी प्री पेमेंट चार्जेस वगैरह करे हैं, मतलब लोन अमाउंट कितना था मेरी बलेनो का, और मैंने इसका जो लोन है वो अपना क्लियर कर दिया है। सीधी सीधी बात ये है भाई। तो एंड तक देखिएगा, आपको सारी इसके एडवांटेज क्या है अपने पहले ही लोन क्लोज करने के 1 साल के अंदर जो मैंने क्लोज करा है, अपने डिसएडवांटेज क्या है और मेरे को कितना फाइन देना पड़ा है इस प्री पेमेंट करने को। तो वो सब चीज़ों के लिए आप बने रहे वीडियो में। ये आप लेटर देख रहे हैं, ये एनओसी भी आज मेरे को मिल चुकी है। आज की तारीख जो है वो है 14 जुलाई, ट्यूसडे। तो आज के दिन ये मिली है, तो इसलिए मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ। जो मैंने ये लोन क्लियर किया था, यानी कि मैंने जो अपना पूरा चेक काट के दिया था वो दे दिया था भाई 6 जून को। तो भाई 25 फरवरी को, जैसे आप सभी को पता है, 25 फरवरी 2019 को गाड़ी निकली थी। उस टाइम इतना कैश नहीं था, मतलब पूरा कैश नहीं था अपने पास, तो गाड़ी ली थी हमने लोन पे। अब हमने इसका कराया था भाई, देखो जैसे आपको पता होगा, पहले हम चलाते थे रिड्स। 8 साल हमने रिड्स रखी है। तो रिड्स हमने मारुति आउटलेट में ही लगवाई थी अपनी। तो उसका 2,20,000 रुपये उन्होंने लगाए। 8 लाख की ये गाड़ी थी, 7,99,000 की टोटल। तभी ये लॉन्च हुई थी, डिस्काउंट वगैरह कुछ भी नहीं था, 1 रुपये का भी। तो 2,20,000 की वो गाड़ी लगी। ऊपर हमने पेमेंट जो करी थी वो थी 88 या 90,000 के लगभग वो थी। तो अपना जो लोन हुआ था वो 5 लाख रुपए का था। 5 लाख रुपए का बलेनो पे लोन हुआ। और जो इसमें इंश्योरेंस वगैरह था, हमने 3 साल का कटवाया था। सीधा वो 56-57 हज़ार का जो होता है वो भी हमने अपने लोन में ही इंक्लूड करा दिया था। तो ऐसे करके 5.5 लाख के लगभग का लोन बन गया था। अब मैं आपको बता देता हूँ कि इस पर कितना लोन EMI हमने करवाई थी और ये मैंने क्यों क्लोज करी है इतनी जल्दी। तो 5.5 लाख रुपए का जो इस पे लोन था, उसकी हमने टेन्योर कराया था 4 साल का। 4 साल का कराया था। तो उस पर हमारी EMI जा रही थी हर महीने की 13,070 रुपये की। इंटरेस्ट रेट मेरे को कंफर्म नहीं है, शायद से 9.5% था उस टाइम पे। तो भाई जैसा कि मैंने बताया, 5.5 लाख रुपए का अगर लोन कराते हैं 4 साल के लिए 9.5 इंटरेस्ट के साथ, तो आपका EMI जो बनती है 13,070 रुपये की बनती है। ठीक है, 14 की हमने इसकी दे दी थी 13,070 रुपये की, जो कि बनती है अपनी 1,85,000 रुपये। उसके बाद 6 जून को जब मैं जाता हूँ HDFC बैंक में अपने लोन को क्लोज कराने, क्योंकि मेरे पास आ गया था भाई कुछ पैसा। अब मैं आपको बता देता हूँ, मैं एक स्टूडेंट हूँ और मेरी खुद की अर्निंग थी जो मैंने इसमें क्लोज़ करी। अब मेरे को कोई नीड नहीं है पैसे की अभी फ़िलहाल, जैसे एक स्टूडेंट हूँ मैं, तो मेरे को कोई नीड नहीं है। अब गाड़ी मैंने क्लियर कर दी। और एक जो बोझ होता है ना लोन का सबसे बड़ा, वो पापा के नाम पे लोन था, तो वो क्लियर करके मैंने गाड़ी बिल्कुल कैश अप कर दिया। मेन मोटिव ये था मेरा क्लियर करने का। अब मैं उसका ब्रेकअप दे देता हूँ कैसे कैसे उसको है। तो 3,85,000 रुपये यहाँ पे आप देखेंगे HDFC का लेटर आता है, उसमें जब आप निकलवा दे 3,85,000 रुपये इस पे बचे हुए थे प्रिंसिपल अमाउंट। उसके ऊपर जो 2916 रुपये लगे हैं वो लगे हैं भाई इंटरेस्ट टिल डेट, यानी कि 1 महीने का जो इंटरेस्ट लेते हैं ये लोग, वो 3,000 रुपये है। अगर आपने HDFC या किसी भी बैंक से इतने इंटरेस्ट रेट पे लगा रखा है तो हर महीने का 3,000 रुपये आप देख सकते हैं, इतना आपको देना पड़ता है इंटरेस्ट। उसके बाद 22,719 रुपये जो लगे हैं, ये लगे हैं प्री पेमेंट चार्जेस 5.9%। अब यहाँ पे मैं झोल समझा देता हूँ, प्राइवेट बैंक से लोन लेने का सबसे बड़ा नुकसान आपको क्या होता है। तो HDFC बैंक का रूल क्या होता है कि आप 6 महीने तक जब आपका लोन इशू होता है, आप प्री पेमेंट नहीं कर सकते हैं। 6 महीने के बाद करेंगे तो आपको देना पड़ता है कुछ 6%। उसके बाद 12 से लेके अगर आप करते हैं 24 महीने तक के बीच में अपना लोन क्लोज, तो भी आपको मेरे ख्याल से 6% ही देना पड़ता है, या 5% है, मैं श्योर नहीं हूँ। लेकिन मेरा जो लगा है वो 5.9% है। आप देखेंगे रीपेमेंट चार्जेस 5.9%। अब बहुत लोग कहेंगे कि जल्दबाजी में खामखी कर दी, तो भाई इसमें फ़ायदा ये आ जाता है कि अपना इंटरेस्ट खत्म हो जाता है। प्लस मैं बता रहा था पैसे थे और मेरे को कोई सही इन्वेस्टमेंट का ऑप्शन लग नहीं रहा था, तो मैंने ये क्लियर कर दिया। दिल खोल के बताता हूँ भाई, मैं इन चीज़ों को 4,10,000 रुपये यहाँ पे आप देखेंगे, मैंने 4,10,697 रुपये मैंने प्री पेमेंट चार्जेस बलेनो के दिए हैं। तो मेरे को बहुत महंगी पड़ गई है कार। आप अगर जोड़े ना इस हिसाब से तो 9-9.5 लाख के लगभग की बैठेगी, तो काफ़ी महंगी पड़ी है बलेनो। अब बहुत लोग कहेंगे कि 9 लाख में ही पड़ी है, तो भाई क्या ही कर सकते हैं। उस टाइम में मेरे को इतनी ज़्यादा नॉलेज भी नहीं थी, तो इस वजह से अब जैसा हो गया लगा लो। लेकिन अब मैंने क्लोज़ कर दिया है। अब फ़ायदे क्या क्या होते हैं प्री पेमेंट लोन क्लोज़ कराने के? तो सबसे पहला तो भाई यही है कि अपना जो सर से बोझ होता है ना वो उठ जाता है। कल को कहीं से जैसे अपना इनकम सोर्स ख़त्म हो जाए तो फिर वो टेंशन हो जाती है। 13,070 अभी तो पता भी नहीं चल रहा था कि अपना अब जा रही थी। लेकिन अगर एक कल को भगवान न करे चला भी जाए इनकम सोर्स अपना कोई एक, तो उसमें फिर दिक्कत हो जाती है। इस वजह से क्लियर कर दी। एक सबसे बड़ा फ़ायदा तो ये होता है। दूसरा, आपका इंटरेस्ट पूरा माफ़ हो जाता है। तो ये 3 साल का इंटरेस्ट रेट मैंने बचाया है। तो वही प्री पेमेंट जैसे मैंने 22,000 दिए हैं,
उसका डबल ट्रिपल मेरे को इंटरेस्ट देना पड़ता है, तो वही फ़ायदा सही लगा लो एक तरीके से वो हो गया। तीसरा फ़ायदा ये है कि इन्वेस्टमेंट ऑप्शन अगर मैं कहीं ढूंढता तो 9.5% मेरे को इसमें देने पड़ रहे थे, और कोई इन्वेस्टमेंट ऑप्शन अगर म्यूचुअल फंड्स भी मैं देखता हूँ तो इतना रिटर्न मेरे को 9.5% इस अभी जो ये सिनेरियो चल रहा है इसको देख के मेरे को लगता नहीं कोई हो पाता। तो उससे बढ़िया इतना ज़्यादा इंटरेस्ट रेट देने से बढ़िया तो उसको क्लियर कर दो, तो वो पैसा बच जाएगा। तो कुल मिला के बात ये है भाई, अपनी गाड़ी ना अपनी हो गई टोटल 100%। पहले बैंक इसका मालिक था HDFC बैंक, अब अपने नाम गाड़ी उतर गई है, तो इससे बढ़िया क्या होगा। अब मेन चीज़ दिखा देता हूँ, इसकी NOC भी आज मेरे को मिल चुकी है। NOC आने के देखो, एक तो होता है अपना पोस्ट से आ जाए या फिर आप ब्रांच से भी कलेक्ट कर सकते हैं। पोस्ट का ये सीन है कि पोस्ट यहाँ तक पहुँची नहीं, तो उन्होंने बोला कि अपना वहीं से कलेक्ट कर लो जहाँ से भी आपने अपना नियरेस्ट आपका ये है। तो पलवल से NOC मैंने ले ली है। ये आप देखेंगे लोन क्लोजर लेटर अपना है, और इसको आप पढ़ सकते हैं। इसमें क्या क्या अपना फॉर्म 35 वगैरह जो भी कुछ लगा होता है, इसमें आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स मिलते हैं जब आप लोन क्लोज कर देते हैं, तो वो मैं आपको दिखा देता हूँ। एक तो ये भाई नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, ये इसमें आप देख सकते हैं। इसमें इंजन नंबर वगैरह आ जाता है, बाकी सारी डिटेल ये अपने RTO में अपने को सबमिट करनी होंगी। यहाँ पे स्टैंप के साथ आपको मिलती है। बाकी इसके अलावा अगर हम बात करें, NOC है ये चीज़, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है RTO में जमा करने के लिए। और एक आपको मिलता है ये फॉर्म 35। अब मैं इनको RTO में जाकर सबमिट करूँगा तो अपनी जो RC आएगी वो नई बन के आएगी। RC का मेरे को कुछ चार्ज देना पड़ेगा, तो नई बन के आएगी, उस पर हाइफिकेशन हट जाएगा और अपने नाम पे ये गाड़ी चली जाएगी। अब आपको बता देता हूँ कि क्या क्या डॉक्यूमेंट RTO में लगते हैं। तो ये सारी चीज़ लगेंगे, ये अपना फॉर्म 35 हो गया, एक NOC हो गई, लोन क्लोजर लेटर हो गया, इंश्योरेंस होगी, RC होगी गाड़ी की, अपना आधार कार्ड की कॉपी होगी, और अपना जो इंजन वाला होता है ये पेंसिल से स्केच करके जो ये करना पड़ता है, ये सब चीज़ अपना देना पड़ेगा। और एक दो डॉक्यूमेंट और हैं जो वहाँ पे लगेंगे। अब बीच में एक चीज़ मैं यहाँ पे ऐड करना चाहूँगा, इसमें बलेनो में अभी एक मोटर रख के आई है, तो बहुत ज़्यादा भारी मोटर है, मतलब बहुत ज़्यादा। अब इसमें जब ये वज़न इतना बढ़ गया है, इतना वेट बढ़ गया है पीछे की तरफ, तो पता नहीं कैसे कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा आ रहा है बलेनो ड्राइव करने में। तो मारुति अगर इसमें वेट ज़्यादा रखती तो रियलिटी में कॉन्फिडेंस आपको अलग ही लेवल का आता है, ये बताना चाह रहा हूँ मैं। तो खैर अब बात कर लेते हैं इसमें आपको नुकसान क्या क्या होते हैं प्री पेमेंट करने के। एक तो यही होता है भाई कि एकदम से अपना बैंक अकाउंट खाली हो जाता है, तो एकदम थोड़ा धक्का सा लगता है, लेकिन सुकून भी है, ठीक है। एक तो वही है कि अपना एकदम कैश चला जाता है। बाकी दूसरा नुकसान प्राइवेट बैंक से लोन लेने का ये है कि आपको प्री पेमेंट चार्ज देने पड़ते हैं। जैसे 22,000 रुपये मेरे को देने पड़े हैं इसके 5.9% प्रिंसिपल अमाउंट पे। वहीं अगर मेरा लोन कोई गवर्नमेंट बैंक से होता तो यहाँ पे मेरे को निल प्री पेमेंट यानी कि 22,000 रुपये एज इट इज सेव हो जाते हैं मेरे। प्रेफर करें आप जब भी अगर कोई कार लोन ले रहे हैं तो गवर्नमेंट बैंक की तरफ जाएं, जैसे SBI हो गया, पंजाब नेशनल बैंक हो गया, जितने पब्लिक सेक्टर बैंक है वो आपको प्री पेमेंट चार्जेस नहीं रखते हैं, या फिर अपने बैंक से आप पूछ लें कि प्री पेमेंट में आप कितना चार्ज लेते हैं। लेकिन वही है कि प्री पेमेंट का एक फायदा ये भी आ जाता है कि मैं अपनी कार को बेच भी सकता हूँ या फिर किसी और के नाम पे ट्रांसफर कर सकता हूँ। तो यही नुकसान लगे भाई मेरे को तो। और बाकी आप कमेंट में ज़रूर बताएं, क्योंकि बहुत नॉलेजेबल बंदे और बाकी होते हैं जो इन सब चीज़ों के बारे में जानते हैं, तो नीचे कमेंट में आप और बता सकते हैं इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज। और एक और एडवांटेज जहाँ तक मेरे को लगता है, क्रेडिट स्कोर जो होता है ना वो एकदम से अगर क्लियर कर दें तो मेरे ख्याल से, जहाँ तक मैं श्योर हूँ इस बारे में, वो और ज़्यादा बेहतर बन जाता है। आज ही फिर से ऑफर आ रहे हैं कि इतने लाख का फिर से लोन ले लो, तो उसकी ज़रूरत है नहीं अभी फ़िलहाल तो। और क्यों कर्जा रखना भाई, जब पैसे हैं तो क्यों कर्जा रखना किसी बैंक का। फारिग करो अपने, दे दा के कभी किसी टाइम पे ज़रूरत थी तो ले लिए, अब पैसे आ गए कहीं से तो अब क्यों हम तुम्हारा कर्जा रखें, तो फारिग करो। तो भाई मेरे तो यही था अपना। बहुत खुश रियलिटी में कार अपनी हो गई है पूरी की पूरी। ये लेटर वगैरह HDFC वालों ने बहुत HDFC भाई रियलिटी में बढ़िया बैंक है। सबसे पैसा मेरे को तो यही लगता है कि इस पे HDFC ICICI इन पे ही है भाई, इतना लोन बांटते हैं और सबसे ज़्यादा लोन यही बैंक करते हैं मेरे ख्याल से। तो HDFC बहुत ज़्यादा लोन करता है। तो HDFC बैंक के मैंने आपको सारी जानकारी दे दी है कि किस तरीके से अपना प्री पेमेंट होता है, कितना चार्ज ये लगाते हैं। तो 14 किस्त के बाद आप देख सकते हैं 5.9% मेरे को पेनल्टी देनी पड़ी है। तो कोई दिक्कत नहीं है, इतना तो इंटरेस्ट भी चला जाता, तो जाने दो भाई, गाड़ी अपनी हुई, सबसे बड़ी बात ये है। तो आज की वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो इसको आप लाइक कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद, थैंक यू सो मच।